होंडा सिटी सीवीटी मॉडल जब थोड़े से ऑड इवन सरफेसेस पे चलती है, यानी जहाँ पे सरफेस एकदम प्लेन नहीं रहता, तो इस गाड़ी में से ना थोड़ी रैटलिंग की नॉइज का इशू मेरे सामने आया है अभी। इसके डैशबोर्ड या ड्राइवर सीट में से बार बार मुझे नोटिस हो रहा है ये अब। हाय, वेलकम टू व्हील्स ऑन ड्राइव। 2 महीने हो गए मुझे गाड़ी लिए हुए, और 2 महीने में लगभग 3200 किलोमीटर इस गाड़ी को चलाया है। एवरीथिंग इज वेरी गुड अबाउट दिस का। एवरेज तो बहुत अच्छा है। सिटी में आराम से 15 का एवरेज तो मुझे दे ही रही है ये। बस ये जो रैटलिंग नॉइस है, ये थोड़ा सा कंसर्निंग इशू है। हालांकि हर बार ये आवाज नहीं करता। कभी कभी किसी किसी पैच पे, जब मैंने बताया कि जैसे प्लेन सरफेस एकदम नहीं मिलता गाड़ी को, थोड़ा सा उबड़ खबड़ हो या ऑड इवन हो, सिर्फ वहां पे ये जो गाड़ी है ना, रैटलिंग की आवाज बहुत ज्यादा मुझे डिस्टर्ब कर रही है, क्योंकि मुझे पता लग गया है ना, तो मुझे भी बार बार ध्यान मेरा वहीं खींच रहा है। खैर, कल मैं शोरूम जाऊंगा, इसके बारे में डिस्कस करूंगा और आप लोगों से शेयर करूंगा मुझे क्या बताया गया।